Okay, today we can discuss about the topic insulation, heat budget, and latitudinal heat balance. Yes, sub related to insulation hi hai, jo solar radiation sun se aa raha hai, wo earth mein aayega, to iske liye to kuch aane jaane ka kuch balance sheet hoga, uske baare mein. Heat budget means it is vertical budgeting, and latitudinal heat balance means from equatorial area to the polar area, latitudinal extension mein heat kaise distribute kar raha hai, iska balance kaise ho raha hai. So दोनों में एक तो वर्टिकल है दूसरा हॉरिजॉन्टल है तो इसके बारे में वी कैन डिस्कस टुडे. सो व्हाट यू मीन बाय इंसुलेशन इंसुलेशन तो इसमें फ्रॉम द टर्म यू कैन अंडरस्टैंड इन इनकमिंग सोलेशन सोलार रेडिएशन का TION तो इनकमिंग सोलार रेडिएशन दैट इज इंसुलेशन. It means the amount of solar radiation that is being received by Earth. So Earth ke andar jitna bhi solar radiation aa raha hai, that we will usually say it as insolation, incoming solar radiation. We know that sun emits its energy in the form of electromagnetic radiation or simply solar radiation in different direction. So as the earth comes in its way, the earth also gets some amount of the solar radiation. That radiation, when it is converting to some sort of energy, that is the major source of activities and life in earth. So it is very relevant. This insulation part is very relevant when earth is considered. The energy from the sun reaches the earth atmosphere in the form of electromagnetic radiation. So itne electronic compounds bhi hai, magnetic compound bhi hai. Actually this is when what we are seeing in us sun rays jo aata hai aur uska temperature jab we feel it, so that is the insulation, incoming solar radiation that we can identify directly. वो लाइट मिलेगा साथ में हीट भी मिलेगा जैसे धूप आता है ना वही. तो इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन आज लाइट एनर्जी एंड हीट एनर्जी दैट इज कॉल्ड इंसुलेशन ऑन एंड दिस इंसुलेशन इज कैलकुलेटेड ऑन ए स्पेसिफाइड एरिया ओवर ए सेट ऑफ पीरियड. देयर विल बी एंड स्पेशल एक्सटेंशन फॉर दैट एंड ए टेम्पोरल और टाइम एक्सटेंशन भी इसका है. तो स्पेस एंड टाइम रिलेटेड है दिस इंसुलेशन एंड इट इज यूजुअली मेजर्ड इन किलोवाट आवर्स पर स्क्वायर मीटर. तो इसमें हो गया किलोवाट हो गया इसका क्वांटिटी कितना क्वांटिटी है. आवर मींस वो टाइम कंसेप्ट इसमें आ गया फिर स्क्वायर मीटर मींस इसका स्पेशल एस्पेक्ट भी आ गया. तो टाइम आवरली इसका साथ ये कितना अमाउंट मिलेगा पर डे में. तो टाइम एक डे में कितना घंटा कितना किलोवाट ये मिलेगा एक स्क्वायर मीटर में दैट इज हाउ वी कैलकुलेट द इंसुलेशन. द एनर्जी मे बी व्हेन द सोलर रेडिएशन इज कमिंग टू द अर्थ सरफेस इट मे बी ईदर अब्सॉर्ब्ड इट मे बी ईदर ट्रांसमिट और इट मे बी ईदर रिफ्लेक्ट बैक. So these are the process that is being followed in the earth atmosphere or the earth surface. What are they? It is been either absorbed or it is been either reflected back or it is been transmitted through atmosphere and the earth by earth atmosphere and its compound. So earth surface jo bhi ho earth surface mein when it is coming iske andar ये तो अब्सॉर्ब करेगा ना ये तो ट्रांसमिट करेगा ना ये तो रिफ्लेक्ट करेगा. सो दीज आर दी प्रोसेस. तो बेस्ड ऑन दीज प्रोसेस लाइक अब्सॉर्प्शन ट्रांसमिशन एंड रिफ्लेक्शन द हीट बजट इज बीइंग कैलकुलेटेड एंड हीट बैलेंस इज बीइंग कैलकुलेटेड. तो रिफ्लेक्टेड एनर्जी मोस्टली इन द फॉर्म ऑफ तो हीट एंड लाइट दैट इज वॉट वी आर फीलिंग. अभी धूप में बैठने से वॉट वी फील we can see light and another thing
when we stay in the do in the sunlight for long time, we will get burnt. So that is heat. So these are the two feelings that we get when we are in sunlight. So this is how we see it. Then absorbed energy is converting to various form of energy. So reflected energy, what we are seeing it as light energy and heat energy. And when it is absorbed, अभी हम लोग जो कैसे हम लोगों को energy मिल रहे, when it goes to some animal or some tree, वो दूसरे energy, इस energy को जो energy मिलता है sunrise से, वो convert करेगा chlorophyll इसके, वो तो फूड प्रोसेस करेगा, तो कुछ फ्रूट्स जैसा मिलेगा, नहीं है तो कुछ मीट जैसा बनेगा, ऐसा प्रोटीन बना देगा, ऐसा कुछ फॉर्मेट में इस एनर्जी को कन्वर्ट करेगा एंड वी विल कंज्यूम इट एंड वी विल आल्सो गेट द एनर्जी. वी आर नॉट डायरेक्टली गेटिंग द एनर्जी फ्रॉम द सनलाइट. सो इसमें व्हेन इट इज अब्सॉर्ब्ड बाय दोस मटेरियल, तो दैट एनर्जी इज बीइंग कन्वर्टेड टू वेरियस फॉर्म्स ऑफ एनर्जी एंड दैट इज बीइंग यूज्ड. And after sometimes, अभी हम खाया है तो बाद में हम क्या होगा, मेरा excretion से नहीं है तो जब हम die, when I will die, वो energy will come out. Again it will transmit, again it will absorb, again it will reflect back to the atmosphere. So itna sa, so that is how the energy is moving in the ecosystem. The energy received is the insulation, incoming solar radiation, which is being said as energy, is received depends upon the distance between earth and the sun. Because sun se jo energy aa raha hai, that is coming from sun, and kahan aa raha hai, to the earth. So the distance between the sun and earth is a very important factor. So ye kaise hoga, ye distance kaise change hoga, this depends upon the elliptical orbit of the earth. So ye distance hai, the energy received is depending upon directly to the earth and sun's ka jo beech mein jo distance hai isme jude hue hai. Lekin ye distance kaise vary hoga, this varies when the sun, when the earth is moving in its elliptical path. To aisa circular hai to energy kabhi bhi change nahi hoga, iska to aisa nahi hai, इसका तो एलिप्टिकल पाथ है. तो यहाँ आने से, तो अभी सन यहाँ है और अर्थ यहाँ है, तो यहाँ तक यहाँ से बहुत दूर है, लेकिन इफ इट कम्स हियर तो यहाँ से दूर कम है. सो दैट इज हाउ द डिस्टेंस रिड्यूसेस. तो एनर्जी रिसीव्ड इज आल्सो वेरीज अकॉर्डिंगली. एंड द सेकंड थिंग इज दैट द एक्सियल एंगल ऑफ द अर्थ. वी नो दैट अर्थ इज इंक्लाइंड टू 23.5 डिग्री. अर्थ का ऐसा एक तो एंगल है, तो इसका इट इज इंक्लाइन टू 23.5 डिग्री. तो इसी वजह से भी देयर इज चेंज इन द अब्सॉर्प्शन ऑफ एनर्जी. कुछ टाइम यहाँ से ज्यादा मिलेगा, कुछ टाइम नीचे, वो नीचे का जो एरिया है उधर ज्यादा मिलेगा. एंड कंटिन्यूसली इन द इक्वेटर देयर विल बी ए एनर्जी फ्लो. तो कंटिन्यूस फ्लो होगा इक्वेटोरियल रीजन में. द ट्रॉपिकल रीजन, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में चेंज होगा एनर्जी. एंड व्हेन इट कम्स टू द पोल्स क्या होगा, वो छह मंथ डिफरेंस में एनर्जी का मूवमेंट उधर आ जाएगा बेस्ड ऑन द सोर्स ऑफ, बेस्ड ऑन द सनलाइट रिसीव्ड बाय दैट पर्टिकुलर एरिया. सो एनर्जी रिसीव्ड डिपेंड्स अपॉन डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड सन. एंड सेकंड वन इज द एक्सियल एंगल ऑफ द अर्थ, द इंक्लिनेशन ऑफ द अर्थ. एंड द क्लोजेस्ट, व्हेन द डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड सन इज कंपैरेटिव इज लेस फॉर द लोवेस्ट, वी विल से दैट एज पेरिहेलियन. एंड व्हेन द डिस्टेंस इज बिटवीन द टू इज फार्थेस्ट, देन वी विल से इट एज अपहेलियन. मोस्ट मैक्सिमम डिस्टेंस होने से वी विल से इट एज अपहेलियन, ये नाम याद रखना है. एंड व्हेन द डिस्टेंस बिटवीन द सन एंड द मून, सन एंड द अर्थ इज क्लोजेस्ट, देन वी विल से इट एज पेरिहेलियन. व्हेन देयर इज पेरिहेलियन देयर विल बी मैक्सिमम एनर्जी, एंड व्हेन इट इज अपहेलियन देयर विल बी मिनिमम एनर्जी रिसीव्ड. लेट्स सी दिस पिक्चर. सो यहां ऐसा है, दिस इज अपहेलियन, तो यहां सन बहुत दूर में है.
So this is actually when we say it as one aphelion means dur mein hai to 151 billion square kilo million kilometers mein hai hoga sun and the difference between sun and the earth. And when it is nearest, the distance will be 1149 or 147 million square million kilometer hai iska dono ka beech mein jo difference hai. So that is first distance. That is the first factor which influence the energy received. The second one is the inclination. अभी देखो यहाँ inclination है तो यहाँ country अभी यहाँ sun है तो क्या होगा तो इसका inclination है तो इस जगह पे थोड़ा सामने है इस जगह थोड़ा दूर हो जाएगा and continuously there will be solar radiation in the equatorial region. But at these points it want to travel, the rays want to travel, or sun rays or sun radiation or insulation want to travel more distance. So that means there will be less energy received at this point. And the tilting is 23.5 degree inclination for our earth. Abhi, yes, so angle dekhne se, this is actually 23.5 degree inclination hai. So I said the energy coming into the earth surface is in the form of electromagnetic radiation. So this is actually electromagnetic radiation, which comprises of gamma rays, X-rays, ultraviolet rays, then visible light. That is what we are seeing. Abhi sunlight, when we are seeing it, it is in white color mostly. But if you look the rainbow, it will have seven colors because it consists of all the seven colors: violet, indigo, blue, vibrio mein jo bhi color ho, green, orange, red, ye bhi sab mila ke visible light aayega. To ye itna sa chota portion mein 0.4 to 0.7 mein aayega, millimeter mein iska distance mein hamara visible light ka range hota hai. Uske baad there will be infrared. Infrared means that is providing hot temperature. And then the radio waves. Aisa hai iska distance, iska wo electromagnetic radiation, and it will end at infinity. We have not yet find the end of this electromagnetic radiation. It starts from infinity and it ends at infinity. So isme do cheez hai. One is frequency, and second one is wavelength. Wavelength aisa hai. Abhi do crust hai. So in dono ka jo difference hai. ये दोनों का बीच में जो डिफरेंस है नहीं ये तो दो ट्रफ है इन दोनों का जो डिफरेंस है दैट इज कॉल्ड द वेवलेंथ अभी देखो यहाँ व्हेन वी से अबाउट इस जगह पे इंफ्रारेड देखो इसका तो वेवलेंथ बहुत ज्यादा है एट द सेम टाइम अभी गामा का देखो इसका वेवलेंथ बहुत कम है इसका वेव सो दिस इज एक्चुअली वी विल से इस पोर्शन को वी विल से इट अ शॉर्ट वेव्स बिकॉज इट हैज शॉर्ट वेवलेंथ And when it comes to this side, electromagnetic is side mein dekhne se, this will have long waves. Isse bolte hai long waves. So that is the difference. Abhi ye chota hai, wavelength chota hai, ye wavelength zyada hai. So wavelength zyada hone ka matlab hai, there will be increase in temperature. Idhar temperature zyada hoga. Radio waves hai, iske baad microwaves bhi hai, bahut aisa jayega. So it start from गामा रेस एक्स रेस ये है छोटा इसमें बट इंस्टेड एज द वेवलेंथ इज लेस देयर विल बी द फ्रीक्वेंसी विल बी हाई फ्रीक्वेंसी मींस अभी हम एक सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर का एक लाइन ले रहे हैं तो इसमें कितना वेवलेंथ कितना वेव्स होगा 1 2 3 4 5 बट सेम डिस्टेंस इफ आई पुट हियर यहाँ से हाँ मैक्सिमम 1 to 2 तो वेवलेंथ यहाँ फ्रीक्वेंसी कम है वेन द वेवलेंथ इंक्रीजेस frequency will be less when the wavelength decreases the frequency will be high so here if I say in gamma rays and x rays the wavelength is these are short waves ka frequency zyada hai at the same time instead here if I say about infrared or radio waves iska wavelength zyada hai so these are long waves ka frequency kam hai तो इसका पेनेट्रेटिंग पावर कंपैरेटिवली लेस होगा व्हेन इट कंपेयर टू द लो वेवलेंथ गामा रेस एंड एक्स रेस
So if you can look, you can see the UV rays also. Yesterday, when we studied about the structure of the atmosphere, in stratosphere, we have studied about the ozonosphere. और ओजोन लेयर के बारे में पढ़ा है उधर वी हैव सीन द अल्ट्रा वायलेट रेस सो दिस इज हाउ इट इज डिस्ट्रीब्यूटेड अल्ट्रा वायलेट तो विब्ज्योर वायलेट यहाँ शुरू होगा एंड रेड यहाँ एंड होगा वायलेट इंडिगो ब्लू ग्रीन येलो ऑरेंज एंड रेड दैट इज विब्ज्योर वायलेट इंडिगो ब्लू येलो ऑरेंज एंड ग्रीन तो पहले का जो कलर है वायलेट तो वायलेट के पहले होगा अल्ट्रा वायलेट एंड दिस इज रेड तो रेड के बाद होगा इंफ्रा रेड तो इंफ्रा रेड इज अ लॉन्ग वेव एंड अल्ट्रा वायलेट इज अ शॉर्ट वेव इट इज कंपैरेटिवली शॉर्ट वेव्स अल्ट्रा वायलेट एंड इंफ्रा रेड कंपैरेटिवली लॉन्ग वेव्स इट हैज तो इंफ्रा रेड है तो इसका मतलब है देयर विल बी इनफ टेम्परेचर सो ये तो याद रखना है व्हेन वी से व्हेन आई अभी बाकी में जब बोलता है ये तो याद रखना ही है कहाँ पे लॉन्ग वेव्स का क्या कैरेक्टरिस्टिक है शॉर्ट वेव्स का क्या कैरेक्टरिस्टिक है तो इसमें क्या क्या आएगा शॉर्ट वेव्स में गामा रेस एक्स रेस अल्ट्रावायलेट रेस एंड देन कम्स द विजिबल तो विजिबल लाइट में भी वायलेट इंडिगो ब्लू ये सब शॉर्ट वेव लेंथ है लेकिन ऑरेंज येल्लो ऑरेंज रेड ये सब होने से दैट विल हैव लॉन्ग वेवलेंथ उसके बाद जो इंफ्रारेड है रेडियो वेव्स है माइक्रोवेव्स है ये सब का होगा लॉन्ग वेव्स एंड लेस फ्रीक्वेंसी देन सन एंड इंसुलेशन तो हम बोला है जो रेडिएशन आता है सन से उसे वी विल से द इनकमिंग सोलर सन सोलर रेडिएशन वी विल से इट अ इंसुलेशन So, yeah, what is the relationship between sun and insulation? In sun, due to the fusion, so isme kya hoga? Of hydrogen. Hydrogen atom become helium atom. Iska to fusion ho jayega. There create an immense amount of energy. When one element is converting to another due to fusion, hydrogen is converting to helium atom. Then the heat of the surface of the sun क्या होगा इसका max होगा average होगा 6000 Kelvin उतना का temperature इस sun में आएगा तो क्या होगा तो sun emits this energy outward तो बहुत ज्यादा energy produce हो रहा है because of nuclear fusion there will be in more than enough temperature more than enough energy that will be released तो ये क्या होगा अभी सन है तो ये एनर्जी सब जगह में ये एमिट करेगा हाउ मच ऑफ एनर्जी दैट इज ऑलमोस्ट 6000 डिग्री केल्विन है इसका तो ये आउटवर्ड जब जाता है इन द फॉर्म ऑफ जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन यूवी रेस होगा विजिबल रेस होगा इंफ्रारेड होगा गामास होगा बहुत कुछ रेडिएशन इसके साथ एमिट होगा And the average energy that is being released is 1370 watt per meter cube. This is the energy released. So, air released energy, if it is reaching to the Earth's surface, and we are converting that energy. So, per minute meter square में आएगा एक second में आएगा 1370 watt का energy आएगा. And that we will usually say it as solar constant. So, ये पूछ सकता है, what is the rate of solar constant? So, 1370 watt per meter square. Please remember this e value 13,370. So, ये जब आएगा when it is reaches the Earth surface in the form of incoming solar radiation, the energy released is 1370 watt per meter cube. So that we will say it as solar constant. And this energy, this incoming solar energy is being used in different ways. And it undergoes different kind of transitions. One is absorption, then transmission, and third one is reflection. Aisa movement iska hoga. ऐसा कन्वर्शन इसका इस इनकमिंग सोलर रेडिएशन का होगा दैट इज अबाउट इंसुलेशन तो इंसुलेशन आ गया तो इसमें
नेक्स्ट आएगा हीट बजट. हीट बजट जब हम बोलेगा यू हैव टू अंडरस्टैंड सर्टन टर्म्स बिफोर दैट आई विल से व्हाट इज हीट बजट. तो हीट बजट इज द बैलेंस बिटवीन इनकमिंग सोलार रेडिएशन एंड द आउटगोइंग हीट फ्रॉम द अर्थ. जो आएगा एंड जो बाहर जाएगा. तो दिस इज द इफ इट इज एन मिशन देयर विल बी एन इनपुट एंड देयर विल बी एन आउटपुट. इफ इट इज अर्थ देयर विल बी रेडिएशन. वो अर्थ फ्यूजन के वजह से जो एनर्जी आ रहा है 1370 वाट पर मीटर स्क्वायर का जो एनर्जी आ रहा है दैट इज एंटरिंग इन टू द अर्थ सर्फस एंड ये बाहर जाएगा. तो द बैलेंस बिटवीन दिस एनर्जीज वी विल से in the form of as why it is called heat. So usually this energy coming in the form of heat and light, so usually we will say it as heat energy. So isliye ise heat budget bolega jo solar radiation hai and we will feel heat. So ise we will say it as heat balance. So it is the balance between incoming solar radiation and the energy emitted out from the earth. Then only abhi yahan se 100% energy aa raha hai socho and अभी इसके अंदर आफ्टर यूजिंग देयर विल बी 100% जो बाहर जाना ही है. तो क्योंकि कंटिन्यूसली 100% का ये आ रहा है तो यहाँ कुछ फील करने से बाद में यह पूरा हॉट हो जाएगा. तो ऐसे नहीं होनी चाहिए. तो जितना भी टेम्परेचर आ रहा है हीट आ रहा है इसको तो बाद में रिलीज करना है 100% ही रिलीज करना है. एंड देयर विल बी यूजुअली फ्लो इन बिटवीन एक फ्लो हो जाएगा. फ्लो होगा एनर्जी का एक फ्लो होगा. दैट विल बी ईदर अब्सॉर्प्शन होगा एनर्जी को थोड़ा देर के लिए अब्सॉर्ब करके रख देगा. नहीं तो जो आएगा उसे रिफ्लेक्ट करके बाहर भेज देगा. नहीं तो ट्रांसमिट करेगा वो ट्रांसफॉर्मेशन एक जगह एक सोर्स से दूसरे जगह इसके बीच में इसका ट्रांसपोर्ट करेगा ट्रांसमिट करेगा. एंड इसके बीच में आने रिएक्शन है डिफ्यूजन और स्कैटरिंग. तो ये सब प्रोसेस विल बी प्रोसेस इन ये सब प्रोसेस विल बी हैपन इन बिटवीन. ये सबके बीच में ऐसा प्रोसेस हो जाएगा. सो व्हाट इज हीट बैलेंस. हीट बैलेंस इज द बैलेंस बिटवीन इनकमिंग सोलर रेडिएशन द अमाउंट ऑफ एनर्जी अब्सॉर्ब्ड एंड रिफ्लेक्टेड बाय द एटमॉस्फेयर एंड ऑब्जेक्ट्स इन द अर्थ सरफेस. वो रिफ्लेक्ट करेगा एंड द आउटगोइंग हीट फ्रॉम द अर्थ दैट इज एक्चुअली इनकमिंग एंड आउटगोइंग. ये दोनों बीच में ये सब प्रोसेस हो जाएगा इज कॉल्ड द हीट बैलेंस. The to maintain constant condition, the budget must be balanced so that the heat coming incoming heat equals to the outgoing heat. ये तो होनी ही चाहिए. Otherwise क्या होगा धीरे धीरे अर्थ का temperature वो atmosphere का या surface का temperature धीरे धीरे बढ़ जाएगा and finally it will blow out. ऐसा hot होकर blow करेगा. So this should not be happen. For that, there should be a balance between the heat, coming heat and going heat के बीच में. So it is very necessary. This is very important. So I said some terms. First one is absorption. Second one is reflection. Third one is transmission. And the fourth one is scattering. So absorption क्या है? Retaining of a portion of incident energy जो आएगा तो इसको तो अब्सॉर्ब करेगा. अभी एक स्पॉन्ज है स्पॉन्ज के अंदर थोड़ा पानी आ गया तो क्या होगा स्पॉन्ज इसे अब्सॉर्ब करेगा अंदर लेके जाएगा. दैट इज अब्सॉर्प्शन रिटेनिंग ऑफ ए पोर्शन ऑफ इंसिडेंट एनर्जी. तो यहाँ क्या होगा कुछ मटेरियल्स होगा नहीं तो एटमॉस्फेयर का कुछ पार्टिकल्स होगा ये जो कमिंग इंसुलेशन को अपना अंदर लेके जाएगा. दैट इज कॉल्ड अब्सॉर्प्शन रिटेनिंग ऑफ ए पोर्शन ऑफ इंसिडेंट एनर्जी by a substance and it is being converted to heat energy. Usually that will be converted to heat energy. Then reflection. ये क्या है? The portion of incident radiation reflected back from a surface or of a body. अभी ऐसा है reflection. Just if we look our एक mirror में देखने से we can see our reflection. ऐसे अभी कुछ reflecting जगहों पे ऐसे कुछ जगहों पे लाइट डालने से इट विल बेंड इट विल हिट देयर एंड इट इज रिफ्लेक्ट बैक. सो दैट प्रोसेस वी विल यूजुअली से इट अ रिफ्लेक्शन. तो यहाँ क्या है जो इंसुलेशन इनकमिंग सोलर रेडिएशन है जो
किसी ऑब्स्टेकल्स में नहीं है तो कुछ ऑब्जेक्ट में टकरेगा और उसके बाद वो ऐसे ही वापस जाएगा. देयर इज नो अब्सॉर्प्शन, डायरेक्टली इट विल बी रिफ्लेक्टेड बैक. देन ट्रांसमिशन, द पासेज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन थ्रू ए मीडियम. अभी ऐसा है कुछ एक टैप से हम लोग पानी ले रहे हैं तो कैसे होगा, वो टैप के पीछे पाइपलाइन है तो यहाँ दैट एक्ट एज अ ट्रांसमिटिंग एजेंट. वो ट्रांसपोर्ट करेगा कहाँ, एक जगह से, अभी टैंक से उधर से पानी इस पाइपलाइन से आएगा और टैप में आएगा, वो हम लोग यूज करेगा. तो देयर इज ट्रांसमिशन ऑफ वाटर एक जगह से दूसरे जगह लेने के लिए, एक चीज को लेने के लिए देयर विल बी सम मीडियम इन बिटवीन. तो यहाँ क्या है, द पासेज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और द इंसिडेंट, वो एनर्जी को जो पासेज बनेगा, दैट प्रोसेस वी विल से इट एज ट्रांसमिशन. यहाँ क्या होगा ट्रांसमिशन, अभी देयर विल बी सरफेस का कुछ मटेरियल होगा, नहीं तो एटमोस्फियर होगा, एटमोस्फियर का वो एयर होगा, नहीं तो डस्ट पार्टिकल्स होगा, जो भी, दैट विल अलाउ समथिंग टू पास थ्रू इट, दैट इज कॉल्ड ट्रांसमिशन. देन स्कैटरिंग, द डिफ्यूजन ऑफ ए पोर्शन ऑफ इंसुलेशन इन डिफरेंट डायरेक्शन बाई पर्टिकुलर मैटर. रिफ्लेक्शन ऐसा है, अभी इस जगह पे आ रहे तो इस जगह पे ऐसा यहाँ आ रहे, सॉरी यहाँ आएगा तो इसका रिफ्लेक्शन इसी एंगल पे ऑपोजिट साइड में ये रिफ्लेक्ट जाएगा. लेकिन व्हेन स्कैटरिंग है तो इस डायरेक्शन में आएगा, लेकिन और कुछ जगह पे यह तो रिफ्लेक्ट करके जाएगा, सो दैट इज कॉल्ड स्कैटरिंग. ये तो डिफरेंट डायरेक्शन में इसका स्कैटर हो जाएगा, ये लाइट को स्प्रेड हो जाएगा, डाइल्यूट और डिफ्यूज हो जाएगा, दैट इज कॉल्ड स्कैटरिंग. द डिफ्यूजन ऑफ ए पोर्शन ऑफ इंसुलेशन इन डिफरेंट डायरेक्शन बाई पर्टिकुलर मैटर. सो सी हियर इफ यू लुक, यहां से लाइट आ रहा है, यहाँ हीट हो गया एंड इट विल बी रिफ्लेक्टेड बैक, वो तो ऐसा ही गया पूरा. देन ट्रांसमिशन ऐसा है तो यहाँ से लाइट आ रहा है तो असली में रिफ्लेक्टर तो ऐसा जाना था, लेकिन ये कुछ नहीं किया है, यहाँ से परमिट करके सेम डायरेक्शन ऑलमोस्ट, इफ यू लुक देयर वाज स्मॉल बैंड बट वो मीडियम चेंज हुआ, इसलिए तो फिर डायरेक्ट ऐसा परपेंडिकुलर पैरेलल तो ये तो गया. देन अब्सॉर्प्शन मीन्स जितना भी रेस आ रहा है वो इसके अंदर ही अब्सॉर्ब करके देख देगा. देन स्कैटरिंग कैसा है, यहाँ से आएगा और असली में ये तो ऐसे डायरेक्शन में जाना था, नहीं ये तो रिफ्लेक्शन है तो इधर से अंदर मत घुसना था, तो ये तो बाहर, लेकिन ये तो अंदर घुसेगा, उधर से दूसरे साइड पे ये तो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ऐसा बहुत जगह पे ये तो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, दैट इज कॉल्ड स्कैटरिंग. सो ये नाम याद रखना है, ये भी नाम याद रखना है. सो द प्रोसेस आई सेड, यहाँ आई सेड अबाउट दिस ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का फ्रीक्वेंसी के बारे में बोल दिया है, शॉर्ट वेव्स क्या है, लॉन्ग वेव्स क्या है, ये सब याद रखना है, देन ओनली यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज हीट बजट. लॉन्ग वेव्स कौन सी साइड में होगा, शॉर्ट वेव्स कौन सी साइड में होगा, ये सब याद रखना है. नाउ वी कैन सी व्हाट इज हीट बजट, वेरी इंपॉर्टेंट. अभी सोचो द इनकमिंग सोलर रेडिएशन इज 100% है इनकमिंग सोलर रेडिएशन, जितना भी वैल्यू हो 10,000 और 2,000 लेट इट बी 100%. तो ये तो कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेगा, देयर विल बी इनपुट होगा एंड देयर विल बी आउटपुट, इसका आउटपुट भी होगा, इनपुट एंड आउटपुट. तो लेट्स सी व्हाट आर द इनपुट्स. तो जो 100% आएगा ऑफ द टोटल सोलर एनर्जी एंटरिंग द अर्थ एटमोस्फियर, 30% इज डायरेक्टली रिफ्लेक्टिंग बैक टू स्पेस. रिफ्लेक्शन मीन्स जो आएगा ऐसे वापस जाएगा, तो 30% 100% से 30% तो वापस डायरेक्टली बैक टू स्पेस बाय इधर भाई एटमोसफियर होगा, क्लाउड होगा, सरफेस होगा, जो भी हो वो डायरेक्टली पार्टिकल्स ऑफ द एटमोसफियर, गैस जो भी हो वो रिफ्लेक्ट करेगा डायरेक्ट वापस, उसको थोड़ा भी एब्सॉर्ब नहीं करेगा, थोड़ा भी स्कैटर नहीं करेगा, थोड़ा भी यूज नहीं करेगा, नहीं चाहिए बोल के वापस भेज देगा 30%.
तो क्या हो गया, 30% ऐसा गया, तो 100 इज बीन रिड्यूस बाय 100 माइनस 30 इज इक्वल टू 70% तो आएगा, 70% आएगा. एंड फ्रॉम दिस 70% 23% इज अब्सॉर्ब बाय द एटमॉस्फेयर एंड द क्लाउड्स. 23% तो एटमॉस्फेयर नहीं तो क्लाउड अब्सॉर्ब करेगा. तो इसका क्या हो गया, तो 70 माइनस 23 इज इक्वल टू 47% हो गया इसका. तो 70 माइनस 23 हो गया, क्योंकि 23% अब्सॉर्ब करेगा. रिमेनिंग आता है 100% से 47%, ये आएगा सरफेस में, बाकी तो एटमॉस्फेयर में वो लोग अब्सॉर्ब करके रख देगा, एटमॉस्फेयर अब्सॉर्ब करके रख देगा. सो what we are getting in the earth surface is only 47% of the total incoming solar radiation. So aadha bhi nahi milta hai, just almost half, 47% only reaches the earth surface, remaining 53%, 30% directly reflect jayega, 23% kya hoga, atmosphere absorb karega. So 50% 53% aise hi gaya hai. So remaining we have 47%. ये क्या करेगा, 47% इज अब्सॉर्ब बाय अर्थ सरफेस, द लैंड एंड द ओशन, ये अपना से अब्सॉर्ब करेगा. एनर्जी इज ट्रांसमिटेड टू, ये क्या करेगा, ये 47% कैसे आएगा, एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर में आएगा, यहां से 23% गया एंड ट्रांसमिट करेगा कितना परसेंटेज, 47% एनर्जी तो ट्रांसमिट करेगा एटमॉस्फेयर से एंड इट विल रीच सरफेस 43%. तो अर्थ सरफेस को मिला है 47%, तो आया हुआ पूरा कंप्लीट हो गया, 40% माइनस लास्ट में जीरो आ गया है, 100% माइनस 30% वापस गया है, 70% हो गया. तो 70% से 23% ले लिया है एटमॉस्फेयर ने, देन इट विल बी 47%. तो ये 47% क्या हो गया, अर्थ सरफेस अब्सॉर्ब किया है, देन दैट विल बी जीरो. तो इनपुट पूरा हो गया है. नाउ वी वांट टू आउटपुट, ये आउटपुट द एनर्जी अब्सॉर्ब बाय द अर्थ रिटर्न्स टू द एटमॉस्फेयर एंड द स्पेस थ्रू द प्रोसेस ऑफ कंडक्शन, रेडिएशन एंड लेटेंट हीट. तो क्या हो गया, 47% मिला है, that will be used, हम लोग यूज करेगा एनर्जी को, यूज करेगा, लेकिन आफ्टर सम टाइम्स, मे बी इट विल टेक 50 years, मे बी इट विल टेक 20 years, मे बी इट विल टेक 1 second, मे बी इट विल टेक 2 seconds, ऐसा भी है. जितना भी एनर्जी ले रहे उसको तो वापस देना ही होगा, आज और कल ये तो वापस देना ही होगा. सो दिस विल बी ट्रांसमिट इन 3 ways. वन इज कंडक्शन, the transfer of heat through direct contact between earth's surface and the atmosphere. Atmosphere असली में अच्छा कंडक्टर नहीं है, नहीं है तो अभी इलेक्ट्रिक शॉक क्या होनी चाहिए, एटमोस्फियर है तो हम लोगों को इलेक्ट्रिक शॉक होनी चाहिए. तो ये तो अच्छा कंडक्टर नहीं है एटमोस्फियर, इसमें जो भी एलिमेंट्स हो तो जो ऐसा अच्छा कंडक्टर नहीं है. सो इफ द एटमोस्फियर एंड अर्थ सर्फस कमिंग इन कॉन्टैक्ट, वो दोनों अपना से कॉन्टैक्ट में आ जाएगा, तो क्या होगा, मैक्सिमम 7% ऑफ द एनर्जी इज ट्रांसफर टू एटमॉस्फेयर, डायरेक्ट ट्रांसफर एयर सरफेस से एटमॉस्फेयर डायरेक्ट ट्रांसफर होगा. तो यहाँ से वी हैव 47% है, इसमें इफ यू लुक वापस जा रहे 7% डायरेक्ट बैक टू एटमॉस्फेयर, यहाँ से जो यूज करेगा एयर सरफेस डायरेक्टली 7% एटमॉस्फेयर को ट्रांसफर करेगा. तो सेकेंड वन इज रेडिएशन, all the bodies with a temperature above absolute zero is equal to minus 273 degree Celsius radiate heat from heat in the form of long waves. Long waves बोल दिया है, तो अल्ट्रावाय इंफ्रारेड जो भी हो, रेड है, ऑरेंज है, नहीं है तो इंफ्रारेड है, नहीं है तो रेडियो वेव्स है, नहीं है तो माइक्रोवेव्स है, ये सब चीज. तो ऐसा बड़ा लॉन्ग वेव्स होगा इसका, तो लॉन्ग वेव्स इसी वजह, इसी तरह ये तो रेडिएट करेगा. इट्स अ यूनिवर्सल लॉ, ऑल बॉडीज विद अ टेम्परेचर अबोव एब्सोल्यूट जीरो विल रेडिएट हीट
आई सेट लॉन्ग वेव्स का कैरेक्टरिस्टिक है हीट, हीट रिलीज करेगा इन द फॉर्म ऑफ लॉन्ग वेव, एंड दिस प्रोसेस वी विल यूजुअली से इट एज रेडिएशन. तो ये प्रोसेस बेस्ड ऑन विद दिस प्रोसेस 6% ऑफ द एनर्जी विल बी ट्रांसमिट डायरेक्टली टू एटमोस्फियर एंड द रिमेनिंग 10% टू द स्पेस एंड द अपर एटमोस्फियर में ये तो लेके जाएगा. तो टोटल हो गया 16% लेके ऐसा वापस जाएगा. कैसे? जो भी मेटीरियल ऑब्जेक्ट हो, इफ द टेम्परेचर, वो मेटीरियल का टेम्परेचर हो गया एब्सोल्यूट जीरो के ऊपर है, तो ये बॉडी एमिट करेगा, हीट को एमिट करेगा, हमारे वो उस बॉडी से बाहर भेज देगा. दैट प्रोसेस वी विल सी इट एज रेडिएशन. तो यहाँ 6% to 10% आई से वापस जाएगा, तो 7 + 16 हो गया, बिकॉज यहाँ 10 है 6 है, तो ये तो आई से फिर एटमोस्फियर में नहीं, ये तो स्पेस में गया है. देन अनदर ट्रांसमिशन मेथड इज लेटेंट हीट, एनर्जी एब्सॉर्ब्ड और रिलीज्ड बाय सब्सटेंस ड्यूरिंग ए चेंज इन इट्स फिजिकल स्टेट, वाटर कन्वर्टिंग टू आइस, ice converting to water, water converting to water vapor or gas, gaseous form. इसमें convert करते समय there will be release or absorption of energy. That process we will say it as latent heat. Energy absorbed or released by substance during change in its physical state. The largest pathway for heat exchange between land and ocean and the atmosphere. तो ये हो गया land, ओशन, एटमोस्फियर. लैंड हो गया सोलिड स्टेट, ओशन हो गया लिक्विड स्टेट, एंड एटमोस्फियर हो गया गैसीय स्टेट. तो ये सब के बीच में जब इंटरैक्शन होगा तो क्या होगा, देयर विल बी रिलीज इन द एनर्जी. तो इसमें आइस टू वाटर बन जाएगा, देन वाटर टू वाटर वेपर बन जाएगा, दैट इज इवापोरेशन, प्रेसिपिटेशन, कंडेंसेशन, व्हाट एवर द प्रोसेस ऑफ चेंजिंग इट्स स्टेट, there will be release in the energy. Isme 24% of the energy release hoga to the atmosphere. So plus 24. So kya ho gaya? 24 plus 16, 40 plus 7, 47. Ye 47 jo absorb kiya earth ne, ye phir wapas jayega. So 100 out of 100 pura space mein, na ye to atmosphere se bahar jayega. तो दिस इज कॉल्ड हीट बजट. तो हाँ, जो जितना भी आ गया उतना भी वापस जा रहा है. आई विल शो यू द पिक्चर. इनकमिंग सोलर रेडिएशन 100% आ गया है, 7% डायरेक्ट एटमोस्फियर में गया है स्पेस जो भी, इसमें 17% वो रिफ्लेक्ट, ये तो क्लाउड ये सब बिना के ये वापस जा रहा है, यहाँ आ गया, यहाँ से आप सबके ये तो क्लाउड रिफ्लेक्ट करके जा रहा है, देन इसमें 6% नीचे आएगा, सरफेस में आएगा और वापस जाएगा. सो दिस इज प्योरली रिफ्लेक्टिंग बैक, डायरेक्टली रिफ्लेक्टिंग बैक. तो 30% वो हम बोल जाए कैसे जाएगा, एक तो एटमोसफियर में जाएगा, एक तो रिफ्लेक्ट सरफेस में आकर रिफ्लेक्ट डायरेक्ट जाएगा, थोड़ा ऐसा स्कैटर होगा या तो डिफ्यूज होकर वापस स्पेस में जाएगा. तो टोटल 30% जितना 100% से डायरेक्टली इट हैज गॉन. देन द रिमेनिंग 23 बीन अब्सॉर्ब बाय द एटमॉस्फेयर एंड क्लाउड्स, ये तो 23% अब्सॉर्ब करके चल जाएगा. तो 30 + 23 = 53. देन रिमेनिंग 47 इज रीचिंग द अर्थ सरफेस एंड इज बीन अब्सॉर्ब बाय लैंड एंड ओशन, ये तो अब्सॉर्ब करेगा. तो इधर पूरा अर्थ सरफेस में इतना सा 47% आ गया. तो इसको तो बाहर भेजना है बाद में. दैट विल बी कन्वर्टेड टू डिफरेंट फॉर्मेट, डिफरेंट तरीके का एनर्जी को जैसा कन्वर्ट करेगा, यूज करेगा, फिर भी इट विल रिटर्न बैक टू द अर्थ सरफेस. अर्थ का जो सरफेस है उसमें वापस आएगा. एंड दिस शुड बी सेंड बैक टू द स्पेस. यह तो कैसे करेगा, वन इज कंडक्शन. तो ऐसा अर्थ एंड एटमोस्फियर का डायरेक्ट रिलेशन है. तो इट विल 7% तो आइसा भेज देगा. देन लेटेंट इट्स 24%. तो कन्वर्ट करेगा आइस टू वाटर, वाटर टू वाटर वेपर. आइसा कन्वर्ट करते समय देयर विल बी रिलीज इन एनर्जी
एंड 24% तो ऐसा जाएगा. देन लॉन्ग वेव रेडिएशन के वजह से, रेडिएशन की वजह से 10% डायरेक्टली बैक टू एटमोसफियर एंड 6% क्लाउड करेगा, उसके बाद ये सब मिला के बाहर जाएगा, तो 47% रिटर्न जाएगा. दैट इज कॉल्ड हीट बजट. जितना 100% आएगा 100% वापस जाएगा. तो इसमें एक टर्म है नेट रेडिएशन. द डिफरेंस बिटवीन आल इनकमिंग सोलर एनर्जी एंड आल आउटगोइंग टेरेस्ट्रियल एनर्जी बाय बोथ शॉर्ट वेव्स एंड लॉन्ग वेव रेडिएशन इज कॉल्ड नेट रेडिएशन. दैट इज एक्चुअली द हीट बजट. हीट बजट इज इक्वल टू नेट रेडिएशन. जितना भी आ रहा है उतना तो बाहर भेजेगा. 100% आया है और 100% भेज रहा है. सो दैट इज कॉल्ड नेट रेडिएशन. तो ये पूछ सकता है व्हाट इज नेट रेडिएशन. द डिफरेंस बिटवीन ऑल इनकमिंग एंड आउटगोइंग रेडिएशन इन द फॉर्म ऑफ लॉन्ग वेव हो शॉर्ट वेव हो. शॉर्ट वेव भी बोल दिया है, लॉन्ग वेव भी बोल दिया है. दैट इज नेट. तो एक्चुअली जो हीट बजट के बारे में बोलते हैं दैट शुड बी हैपन. द नेट रेडिएशन शुड बी इक्वल टू जीरो. 100% आ रहा है, 100% इनपुट है, अर्थ है, तो 100% बाहर जा रहा है. तो 100 - 100 इज इक्वल टू जीरो. इट शुड बी जीरो इक्वल टू जीरो. बट इन रियालिटी there are difference in the regional distribution of insulation. aisa kabhi bhi nahi hai, hai lekin iska thoda time lagega. jo hum bol diya hai jo beech mein jo 47% surface mein aayega, nahi to 23% jo atmosphere absorb karega, ye sab wo apna se jo aata hai that will be retained for some time. And this will be emitted. So there is two kind of process. One aisa hai area having high incoming energy and low energy lost. High incoming energy hoga, lekin wo lost kam hoga. To isme kya hoga? Udhar energy ka surplus hoga us jagah pe. Yahan 100% aa raha hai, and it will retain. तो हाई इनकमिंग एनर्जी 100% आ रहा है एंड वापस जा रहा है ओनली 50%. तो यहाँ हो गया 50% का सरप्लस हो गया उस जगह पे. कुछ जगह पे ऐसा है लाइक इक्वेटोरियल रीजन. इक्वेटोरियल रीजन में बहुत ज्यादा कंटिन्यूस थ्रू आउट द ईयर देयर विल बी हाई टेम्परेचर. देयर विल बी हाई टेम्परेचर इन एट इक्वेटोरियल रीजन. तो क्या होगा? इनकमिंग ज्यादा, लेकिन जो बाहर जाएगा वो थोड़ा कम है इक्वेटोरियल रीजन में. तो दैट इज नेट रेडिएशन. उधर क्या हो गया? एनर्जी सरप्लस हो गया. एंड देयर आर सम रीजन वेयर लो इनकमिंग एनर्जी है एंड हाई एनर्जी लॉस्ट है. तो लो इनकमिंग एनर्जी कहां पे है? पोलर रीजन में. पोलर रीजन ये सब रीजन में क्या है? एनर्जी जो आता है वो 6 मंथ पे सोलर रेडिएशन उधर आएगा. 6-6 महीने तक की सोलर एनर्जी उस जगह पे होगा. सो व्हाट विल बी द रिजल्ट? देयर विल बी एनर्जी डेफिसिट. तो यहाँ 50% ज्यादा हो गया. यहाँ क्या होगा? 50% आ रहा है एंड देयर विल बी मोर देन दैट. तो डेफिसिट होगा. 100% 50% आ रहा है लेकिन जितना भी स्टोरेज है वो भी मिला के यहाँ से जाएगा. सोचो 100, तो क्या होगा? यहाँ -50% एनर्जी जा रहा है. तो ये कहां से मिलेगा? ये जो सरप्लस है उधर से ये डेफिसिट रीजन को ट्रांसफर करेगा 50%. सोचो दिस इज द एरिया हैविंग हाईएस्ट. यहाँ सरप्लस है, यहाँ डेफिसिट है. तो क्या करेगा? यहाँ जो सरप्लस रीजन है यहां से इसको एनर्जी देगा एंड दैट विल बी बैलेंस्ड. यहाँ जो इधर देने से देयर विल बी डेफिसिट. तो ये दोनों ऐड करने से देयर विल बी जीरो एंड देयर विल बी
then only the earth can sustain. Then only the earth can sustain. So that is net radiation. Net radiation जो है incoming और outgoing और heat balance है net radiation. लेकिन कुछ जगहों पर ऐसा नहीं है, कुछ जगहों में ज्यादा energy मिलेगा, थोड़ा energy lost होगा. There we will have energy surplus. On the other side there are area उधर कम energy आएगा and बहुत ज्यादा energy lost हो जाएगा. There we can feel energy deficit. तो इन सब ये दोनों जगह का जो इंटरैक्शन है दैट विल ओनली प्रोवाइड जीरो रेडिएशन नेट, देन ओनली देयर विल बी नेट रेडिएशन ऑफ जीरो, नेट रेडिएशन ऑफ जीरो देन ओनली. नाउ द लैटिट्यूडनल हीट बैलेंस, सो ये नेट रेडिएशन जो पड़ा है बेस्ड ऑन दैट वी कैन आइडेंटिफाई द लैटिट्यूडनल हीट बैलेंस. From equator to the pole, there is a large energy surplus between 20 degree north and 20 degree south. ये 20 degree अभी earth का latitude ये सब पता है ना, तो इसमें equatorial region है, this is the equator region, इसमें 20 degree north and 20 degree south. इस जगह पे बहुत ज्यादा energy surplus है, that is near to equator. And surplus is almost about 100 किलो लैंगले, वो एक यूनिट है पर ईयर है, उतना सा सरप्लस आता है इक्वेटोरियल रीजन. सो दैट इज फर्स्ट. उसके बाद एट द मिड लैटिट्यूड्स, मिड लैटिट्यूड रीजन में दैट इज बिटवीन 22 अभी 70 डिग्री तक, यहाँ 70 है, तो इन दोनों के बीच बहुत अपर एंड लोअर लेयर ऊपर एंड नीचे, यहाँ क्या होगा, देयर विल बी नेट रेडिएशन रैपिडली डिक्रीज. तो यहाँ बहुत ज्यादा है, सरप्लस ज्यादा था, वो सरप्लस धीरे धीरे कम हो जाएगा. एंड व्हेन इट्स कम्स टू 70 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ, आई एम सेइंग अबाउट अर्थ सरफेस, अभी 70 डिग्री आने से देयर विल नॉट बी एनी सरप्लस और देयर विल नॉट बी एनी डेफिसिट, वो जीरो हो जाएगा. एट the net radiation becomes zero at 70 degree north and south. Equatorial region mein sabse energy surplus bahut zyada hai, that will start reducing 20 degree ke baad wo energy surplus suddenly start decreasing and reach to zero at 70 degree north. Beyond 70 degree north and south, mostly at the polar regions, kya hoga, there will be perennial continuous energy deficit होगा. So polar regions have energy deficit and equatorial region have energy surplus. In between 70 degree में आ जाने से there will not be any energy surplus or there will not be any energy deficit, वो zero हो जाएगा. वो 70 degree के ऊपर जाने से 0 degree तक जाने से there will be surplus and 70 degree के नीचे 90 तक आने से there will be deficit of, that is how the latitudinal heat energy is balanced. तो इसके साथ अभी atmosphere भी consider करेगा, तो atmosphere भी consider करने से क्या होगा, considering atmosphere, all latitudes atmosphere in the atmosphere there will be net loss of radiation. तो ऐसा है एटमोसफियर में देर इज लैटिट्यूड, जो जितना जो भी लैटिट्यूड लेगा उधर देर विल बी लॉस ओनली, देर इज नो गेन, देर इज नो गेन ऑफ एनर्जी, पूरा लॉस ही है एटमोसफियर में. तो वी विल नॉट, अभी एटमोसफियर कंसिडर करने से वी कांट डिवाइड इक्वेटर में ज्यादा है पोलर रीजन में कम है, ये नहीं बोल पाएगा व्हेन वी कंसिडर द एटमोसफियर. सो क्या कर दिया एलन एंड स्टॉलर ने क्या कर दिया, ये दोनों को कंबाइन किया, अर्थ सरफेस का बोल दिया है 20 डिग्री नॉर्थ एंड 20 डिग्री साउथ बहुत ज्यादा है, अप टू 70 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ देयर विल बी सडन डिक्रीज, 70 डिग्री में नेट रेडिएशन विल बी जीरो एंड अबोव दैट अप टिल 90 देयर विल बी एनर्जी डेफिसिट, एनर्जी ये बोल दिया है अर्थ सरफेस.
एंड एटमोसफियर देखने से पूरा जगह पे नेट लॉस ही है, उधर कुछ गेन नहीं है. तो क्या कर दिया, इन दोनों को कंबाइन कर दिया है, अर्थ सरफेस एंड एटमोसफियर को कंबाइन करके ही हैज प्रिपेयर्ड ए न्यू कॉम्बिनेशन ऑफ हीट बैलेंस. इसमें देखो लार्ज रीजन ऑफ सरप्लस रेडिएशन कहाँ पे है, टिल 40 डिग्री नॉर्थ टू 30 डिग्री साउथ साइड लैटिट्यूड. क्योंकि साउथ लैटिट्यूड में कॉन्टिनेंट्स बहुत कम है, इसलिए नॉर्थ लैटिट्यूड में कॉन्टिनेंट्स ज्यादा है, तो उधर एनर्जी ज्यादा है उस जगह पे. टिल 40 डिग्री देयर विल बी एनर्जी सरप्लस इन नॉर्थन हेमिस्फीयर एंड इन सदर्न हेमिस्फीयर क्या है, टिल 30 डिग्री देयर इज एनर्जी सरप्लस. देन नॉर्थन हाई, यहाँ नॉर्थन हाई लैटिट्यूड्स में क्या एबव 40 डिग्री में क्या होगा, एनर्जी डेफिसिट है. एंड इन सदर्न हाई लैटिट्यूड दैट इज एबव 30 में क्या होगा, 30 टिल 90 देयर विल बी एनर्जी डेफिसिट. तो इन नॉर्थन हेमिस्फीयर में 40 डिग्री तक इक्वेटर हो गया, टिल 40 डिग्री देयर विल बी एनर्जी सरप्लस एंड एबव दिस इज 40 डिग्री दिस इज 0 डिग्री. तो इसके यहां तक एनर्जी सरप्लस है, उसके बाद एनर्जी डेफिसिट है टिल 90 तक, 90 डिग्री नॉर्थ, दिस इज आल्सो नॉर्थ. यहां क्या है, थोड़ा कम है, एनर्जी सरप्लस है यहां भी इन द सदर्न हेमिस्फीयर टिल 30 डिग्री साउथ तक. तो एनर्जी डेफिसिट होगा, रिमेनिंग होगा एनर्जी डेफिसिट ये कहां तक है, 90 डिग्री साउथ तक का पूरा. तो लार्ज एरिया उधर भी बेल्ट, इन दोनों के में 40 to 30 टोटल 70 डिग्री लैटिट्यूड तक एनर्जी सरप्लस है, रिमेनिंग एरिया में एनर्जी डेफिसिट है. देयर विल बी ट्रांसफर ऑफ एनर्जी फ्रॉम सरप्लस रेडिएशन एरिया, तो हम बोल दिया है दैट इज इक्वेटर टू डेफिसिट रेडिएशन एरिया दैट इज पोलर रीजन, दैट इज कॉल्ड मेरिडियनल ट्रांसपोर्ट ऑफ हीट. मेरिडियन सुना है ना, तो मेरिडियनल ट्रांसपोर्ट ऑफ हीट, दैट इज हाउ द एनर्जी इज डिस्ट्रीब्यूटेड हॉरिजॉन्टली. दिस इज हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन एंड हीट बजट इज वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन एंड इंसुलेशन ऑफ इंसुलेशन. तो दैट्स ऑल अबाउट टुडेज क्लास. इसमें कुछ डाउट है इस पोर्शन में? सर हाँ सर, हम एक्चुअली हम लोग को ये मिलेगा क्या, नोट्स मिलेगा क्या? ये तो सर पीपीटी है ना, पीडीएफ. हाँ पीपीटी है ना ये तो आपका, ये तो काफी नहीं है ना, इसमें से ही क्वेश्चन मैक्सिमम पूछेगा, इसलिए तो ऐसे ही दे रहे. थोड़ा सा वो आप थोड़ा ये नोट्स करके देने से ठीक है क्या सर? नोट बनाने से देखेगा सर. ये तो एक्चुअली आई प्रिंटेड आउट फ्रॉम दिस पीडीएफ ना, इट्स ये काफी नहीं है सर, बहुत ज्यादा ये है. ये सब पॉइंट ही बोल रहे हैं ना, ऐसे लिखने के लिए यही अच्छा होगा, वो नोट देने के लिए ऐसा है डायरेक्ट उसमें से पूरा आएगा, पूरा पढ़ने से भी आपको यही पॉइंट मिलेगा, इसलिए तो हम सोचा है ऐसा पीपीटी बना के इसमें से ही पॉइंट, क्योंकि इसमें पूरा पॉइंट हम डाल रहे हैं, कुछ भी पॉइंट हम नहीं छोड़ रहे ना. ठीक है, ऐसा है तो वही देगा इसमें से, लेकिन आपको तो मुश्किल ही हो जाएगा, देखेगा. ये मेरे लिए असली में मुश्किल है, पूरा बनाता है ना, इसमें से पॉइंट पढ़ के पूरा ही डालता है, इसमें कुछ पॉइंट भी नहीं डालता है, वो तो प्रॉब्लम नहीं है, टेक्स्ट का ही है ना. ये तो आप जब पढ़ाते हो तो ठीक है, आप पीपीटी से पढ़ाते हो वो इट्स ओके ना, लेकिन सर आप शेयर करोगे तो सर एक अगर नोट्स जस्ट वी हम लोग थोड़ा देख के हम ट्राई करेंगे कि जस्ट आप फर्स्ट यूनिट का एक बार नोट बना के एक बार प्रोवाइड करने से कैसा रहेगा सर. ठीक है देखेगा, अगर हम लोग को अच्छा लगा ठीक है ना, इफ नहीं होता है तो ये करेंगे ना सर. ओके.
ओके, इसमें कुछ डाउट है? नो सर, मैं लेट से आई हूँ तो मुझे समझ नहीं आया। ओके सर।